क्या तुमने कभी सोचा हमें सोते टाइम खर्राटे क्यों आते हैं? और भाई ये इतना बड़ा सरदर्द होता है कि बस एक बार कोई खर्राटे लेना चालू हो जाए फिर तो भैया नींद की वाट लग जाती है। देखो होता क्या है, जब हम जाग रहे होते हैं तो हमारे सारे मसल्स अच्छे से काम करते हैं। मतलब कि नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे विंड पाइप से होते हुए हमारे लंग्स तक जाती है और वापस आ जाती है। लेकिन जब हम थोक के भाव में घोड़े बेचकर सो जाते हैं तो इस कंडीशन में हमारी सारी मसल्स रिलैक्स करने लगती है। मतलब गले की मसल्स भी रिलैक्स होगी, जिसकी वजह से विंड पाइप सिकुड़ जाता है। अब जैसे ही हवा अंदर आएगी तो ये वहाँ पर प्रेशर बनाएगी, जिससे गले की मसल्स तेजी से हिलने लगती हैं और फिर क्या, सबकी नींद हराम हो जाती है।